छोटे पानी देना तो। छोटे तुम्हें इतनी गर्मी है, हाँ, हम तो ऐसे पानी पी सकते हैं, बर्ड्स कैसे पानी पीते होंगे? कितनी तकलीफ पड़ती होगी ना उनको। हेलो। वेलकम बैक टू छोटे बड़े चैनल। आज हम आए हैं एक नए व्लॉग के साथ। पर अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से कीजिए, सो दैट आने वाले नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। शुरू करते हैं। जय मामा जो पर ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको पता है जब वो तितली का वीडियो शूट कर रही थी तब क्या हुआ, जैसे ही मैं मोबाइल लेके गई तो चली गई। अच्छा। मेरा इतना मुझे अफसोस हुआ, मैंने बोला ये काश वापस आ जाए, और सही में वो तुरंत वापस आई। अच्छा, तब माइंड में बस इतना था कि ये मोमेंट जो है ना एकदम कैप्चर कर लूं, जाने नहीं दूं। और फिर तब फोटो मिला या नहीं मिला? वो वीडियो भी मिला। साथ ही साथ में एक शाहरुख की मूवी की वो जो सॉन्ग की लाइन भी याद आई। सुनना मेरिया। हाँ वो नहीं है क्या,
उड़ते उड़ते हर एक लम्हा मैंने पकड़ लिया रे, जिया जिया रे जिया रे जिया जिया। यो इतना सुकून मिला, अच्छा लगा कि हाँ फाइनली इतना अच्छा वो जो वीडियो था वो कैप्चर हो गया, वो व्यू कैप्चर हो गया।